सब बाची। वाह वाह, खूबसूरत नजारों के साथ। और ये है हमारे साथ कोंडाबा। खूबसूरत नजारों के साथ हमारे खिलाड़ी और ये है हमारे बॉलर। और ये फटका लगा, फटका लगा, फटका लगा। We have a Konda भाई, हाय कोंडा, say cheese। सॉरी, चलो फील्डिंग पे वापस। ये बॉलर और ये लगा। बॉलर नहीं चले भाई। ये हमारा डॉक्टर नीरवा। विकेट कीपर गुस्से में बॉलर के ऊपर और ये बॉलर के बीच में दे दनादन होता हुआ। और यहाँ पर हमारे पास आ चुके इंटरनेशनल कोच कोंडा जी बताएंगे। और देखो कोंडा जी ने बताया और गेंद के 4 रन होते हैं, दिख रही है देखिए। ये देखो डॉक्टर भागता हुआ। डॉक्टर गेंद, ओ डॉक्टर ने एकदम भाई क्या हुआ डॉक्टर? ओ डॉक्टर इंटरनेशनल गेंदबाज आ चुके हमारे पास। हम देखते हैं। ये बैट्समैन अच्छा टिक गया है। और ये हमारे सोजा भाई, सोजा भाई, सोजा એટલે ये दूजा वाला सोजा भाई नहीं है, नाम से सोजा। ओ बहुत ही बढ़िया डिफेंस करते हुए हमारे खिलाड़ी। और देखिए खिलाड़ी की तौन देखिए, ये हमारे खिलाड़ी। ये देखिए, ये हमारे गोटी भाई और ये गोटी भाई की तौन। और उसके पीछे विकेट कीपर, उसकी भी तौन देखो। ये सोजा भाई का बैटिंग स्टाइल देखिए। ओ माय गॉड, और ये देखिए नजारों के साथ 4 रन। सोजा भाई ने देखो कैप पहने, क्यों पता है? उनके जो हेयर है ना वो ड्राई है। But now, yeah, make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh, yeah, I think that we've all had enough. It's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt to both survive and save it. What keeps you up at night, yeah. Make
all the demons quiet. Yeah, we were built to thrive. Yeah, DJ. I think that we've all had enough. Keeps you up at night. Yeah, make all the demons quiet. Yeah, we were built to thrive. Yeah. आपकी गेंदबाजी सही नहीं हो रही, इसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? तो बॉलर सामने तो बैट्समैन, और ये देखिए बीच का बेहतरीन ये देखिए छोड़ता हुआ पिता, और गेंद देखिए कैसी जा रही है, जा रही है। और देखिए और ये बैट्समैन को लास्ट वार्निंग थी, बैट्समैन आउट। और डॉक्टर रेडी, चलिए डॉक्टर शुरू करते हैं मैच। बहुत बढ़िया, शाबाश। और बॉलर को बॉल नहीं मिलता हुआ, और मारा था वो। चालू कर दो, वॉल्यूम बटन नहीं देता है। तोंदो वापस आया बैटिंग में, तोंदो वापस विकेट कीपिंग में, और ये बॉल जाती हुई आगे चलिए देखते, सोचा तक पहुंच गई है। बेहतरीन नजारा देखिए। अगले टेस्ट मैच के लिए प्रैक्टिस चल रही है, इन सबको हमें इंग्लैंड भेजना है। और ये हमारे फास्टर बॉलर, और ये हमारे फील्डर। बीच में कभी कभी ये फास्ट हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो गेंदे है वो अक्सर गेंदे वाइड की तरफ निकल जाती है। और ये देखिए आउट, बेहतरीन नजर आउट होने का। ये हमारे तंदु भाई आउट होते हुए। और ये देखिए चिपकी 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 चिपकी। खूबसूरत मौसम का नजारा लेते हुए सब आए हैं आज खेल रहे क्रिकेट, और पीछे चल रही क्रिकेट। देखिए खूबसूरत नज़ारों के साथ इन खूबसूरत वादियों में